नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर गौरव। आज मैं आपको कफ सिरप के फ़ायदे बताऊंगा। ये काफ़ी बेहतरीन सिरप है। पहली बात, हम किसी कंपनी का प्रचार नहीं करते। जिस जिस प्रोडक्ट का रिजल्ट होता है उसी को बताते हैं। ये सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, गले में दर्द, गले में खराश, छाती में भारीपन, छाती में दर्द के लिए एक बहुत फ़ायदेमंद सिरप है। ये सिरप इस सिरप की एमआरपी 122 रुपये एमआरपी है। ये नाम से मिलता है डेरिफाइलिन टी एक्स सिरप। इसका कंटेंट देख लो। और इसे बनाती है जेड एस फार्मा बनाती है दोस्तों, जो काफ़ी जानी मानी कंपनी है जेड एस फार्मा। ये इस सिरप का बेस्ट रिजल्ट है मेरे दोस्त।